रात को शिलिंग हुई है बहुत ज़्यादा। देखिए यहाँ पे गाड़ियों का नुकसान हुआ है, लोगों के मकान जल गए हैं, दुकानें जल गई हैं, कुछ आदमी मर भी गए हैं। अब ये जो अभी सवेरे सवेरे पूरा डिक्लेयर नहीं है कितने 10 मरे हैं, 15 मरे हैं, 20 मरे हैं, लेकिन काफ़ी नुकसान हुआ है। कल रात से जो सबसे ज़्यादा फायरिंग कल से स्टार्ट हुई, बहुत ज़बरदस्त की है, जिसकी वजह से हम अभी घर को खाली कर रहे हैं। सब यहाँ से दूसरी जगह शिफ्ट हो रहे हैं। हमारे मकान खाली पड़े हैं, टूटे हुए पड़े हैं। रात को हम शीने की वजह से एक एक कमरे के अंदर हम लेट के रात निकाली। 15 से 20 मकान हमारे बिल्कुल डैमेज हो गए। 50-60 जो पार्शल हैं, बाकी फुल डैमेज 15 से 20 हो गए। इस करके हम गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि हमारे लिए कोई बंकर का इंतज़ाम करें। हमारे बच्चों का, हमारा पाकिस्तान की शीलिंग ने हमें बहुत नुकसान दिया है इस गोलीबारी से। ही सायरन की आवाज सुनाई देती है, अपने घरों के अंदर से